हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। अब तक फ्रेंड्स मैं जो पॉइंट्स बता रही थी वो एनर्जी बूस्ट करने वाले हैं ना, बता रही थी। अब हम करेंगे एक ऐसा पॉइंट बताऊंगी, लार्ज इंटेस्टाइन का 20 पॉइंट, जिसमें हम नेगेटिव एनर्जी और टॉक्सिन्स और मेटाबॉलिज्म हमारा इम्प्रूव होगा, यानी नेगेटिव एनर्जी और टॉक्सिन्स हमारा बॉडी से बाहर जाएगा इसको प्रेस करने से, और पॉजिटिव एनर्जी और फ्रेगरेंस, ठीक है, वो बॉडी के अंदर आएगी। और ये पॉइंट जो है, जैसे इस सीज़न में, चेंज ऑफ सीज़न में वायरल फीवर्स हो रहे हैं, कफ एंड कोल्ड, साइनोसाइटिस, ब्लॉक्ड नोज़, बच्चा रात में सो रहा है उसका नोज़ बंद हो गया, ठीक है, तो इस पॉइंट को प्रेस करके सुलाएंगे अगर आप हमेशा, तो विक्स वगैरह की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना इफेक्टिव पॉइंट है। नोज़ ब्लॉकेज नहीं होगा, जो रात में बच्चों के नोज़ ब्लॉक हो जाते हैं, बच्चों की नींद अच्छे से नहीं पूरी होती, साउंड स्लीप नहीं आती, नोज़ ब्लॉकेज की वजह से खड़खड़ आवाज़ आती है, वीजल साउंड्स आते हैं, इन सब के लिए ये पॉइंट जो है हमारा लार्ज इंटेस्टाइन का 20 पॉइंट बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और रेस्पिरेटरी सिस्टम को क्लियर करने के साथ साथ इसका ये इफेक्ट है कि ये बॉडी जो है, हमारी बॉडी को काम रखता है, पीसफुल रखता है, क्योंकि पॉजिटिव एनर्जी आती है और नेगेटिव एनर्जी चली जाती है। तो आप पीसफुल रखने के लिए बच्चों को भी ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ताकि बच्चा रिलैक्स और काम रहे, ठीक है। तो ये जो हमारा पॉइंट है लार्ज इंटेस्टाइन का 20 पॉइंट, ये देखिए नोज़ के एंड पे यहाँ पे है, ठीक है, दोनों साइड ये दिस इज़ द लार्ज इंटेस्टाइन का 20 पॉइंट, दिस टिप एंड दिस टिप। 30 सेकेंड्स तक दिन में 5 से 6 बार इसको प्रेस करना है। और रात में एक मीडियम साइज़ की बस बिंदी लगा के बच्चे को सुला दो, या आप लोग अपने ऊपर भी ये यूज़ करो, बहुत ही इफ़ेक्टिव पॉइंट है, ठीक है। इसको आप लोग ट्राई करो, जब तक सिम्टम्स नहीं ठीक हो जाते इसको करते रहिए, बच्चा पीसफुल हो जाएगा, काम हो जाएगा, उसमें पॉजिटिव एनर्जी एक आएगी, है ना, काम करने की एक पॉजिटिव एनर्जी बिल्डअप होगी, और टॉक्सिन्स उसके बॉडी से निकल जाएंगे, ठीक है। तो एक क्लियरेंस का ये बहुत ही इफ़ेक्टिव पॉइंट है। होप यू लाइक माई वीडियो, स्प्रेड माई मैसेज टू ऑल, ताकि हमारा जो मोटो है ऑटिज़म फ्री वर्ल्ड बनाने का वो पूरा हो सके। बाय बाय।